अरे देखो बच्चों, ये ट्रैक्टर जंगल में आया है सुबह सुबह। अरे जंगल में क्या करने आए हो ट्रैक्टर सुबह सुबह? देखो। अरे बच्चों, एक और ट्रैक्टर आया है इसके साथ में तो। ओहो, अरे वाह। और देखो, यहाँ पर एक और ट्रैक्टर। अरे वाह, देखो बच्चों। और यहाँ पर, अरे अरे देखो बच्चों, यहाँ पर भी एक और ट्रैक्टर आया है। और देखो वहाँ पर भी। अरे देखो बच्चों, यहाँ पर कितने सारे ट्रैक्टर आए हुए हैं। और देखो तो जरा, यहाँ पर इतने सारे ट्रैक्टर सुबह सुबह क्या करने आए हैं? अरे ये क्या है बच्चों? अरे देखो, ये तो बच्चों ट्रॉली है। लेकिन बच्चों ये तो मिट्टी से भरा हुआ है। और इसमें तो फावला भी है, देखो। अरे वाह। और देखो इससे आगे भी बच्चों एक और ट्रॉली, ये भी मिट्टी से भरा हुआ है। अरे इसमें भी फावला है, देखो। और बच्चों इससे आगे भी, अरे एक और ट्रॉली। और ये भी बच्चों देखो, फावला रखा हुआ है। और इससे आगे भी एक और भरा हुआ ट्रॉली, इसमें भी फावला। और देखो बच्चों उसमें भी। अरे वाह, आज तो ट्रॉलियां भरी हुई रखी है। ट्रैक्टर तुमको खाली लेकर के जानी है। चलो आ जाओ ट्रैक्टर। देखो बच्चों, ये वाला ट्रैक्टर इस भरी हुई ट्रॉली को लेकर के जाएगा। वाह, ट्रॉली को तो जोड़ दिया। ट्रैक्टर अब तुम इसको लेकर के चले जाओ। ओहो बहुत बढ़िया। आप किसका बारी है? इस वाले ट्रैक्टर का। चलो ट्रैक्टर जल्दी से। बहुत बढ़िया। आप फटाफट से ट्रैक्टर को जोड़ेंगे बच्चों। वाह, और देखो अब ये लेकर के जाएगा ट्रैक्टर अपनी ट्रॉली को। बहुत बढ़िया। और देखो बच्चों, ये वाला ट्रैक्टर अपनी ट्रॉली को लेकर के जाएगा। चलो ट्रैक्टर अपनी ट्रॉली के पास चलो। बहुत बढ़िया। तुम्हारा ट्रॉली भी पहले से ही भरा हुआ रखा है। और इसमें फावला भी है। चलो इसको भी जोड़ देंगे बच्चों। बहुत बढ़िया। जाओ ट्रैक्टर, ले जाओ अपना ट्रॉली को फटाफट से। मिट्टी भी भर गया है तुम्हारा ट्रॉली में। ओहो, गया बच्चों एक और ट्रैक्टर अपना भरा हुआ मिट्टी से भरा ट्रॉली को लेकर के। आप तो इस वाले ट्रैक्टर की बारी है। तो चलो ट्रैक्टर फटाफट से। बहुत बढ़िया। देखो इसका भी ट्रॉली भरा हुआ है, साथ में फावला भी है। तो चलो फिर देर किस बात की, इस ट्रॉली को भी बेचते हैं बच्चों। जाओ जाओ ट्रैक्टर ले जाओ। बहुत बढ़िया। और आप किसका बारी है? अरे इस वाले ट्रैक्टर का। चलो चलो, इसका भी बच्चों ट्रॉली भरा हुआ हमको जोड़ना होगा ट्रैक्टर में। जाओ ट्रैक्टर, ले जाओ तुम भी। देखो बच्चों, यहाँ तो सुबह सुबह ट्रैक्टर आके अपनी लोड हुई मिट्टी की ट्रॉली को ले गए। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।